दोस्तों, इस एम्पलीफायर से ये पूरा सेटअप हम चला रहे हैं। ये जो एम्पलीफायर है XY-AS21 HP है, 300 प्लस 600 वाट। एंड इसमें यूज़ किया है कंपनी ने TPA 3255 IC, जो कि डुअल इसमें इनबिल्ट है। एंड इसको चलाने के लिए हम यूज़ कर रहे हैं ये SMPS 48 वोल्ट एंड 20 एम्पियर। तो हम कौन सा स्पीकर यूज़ किया है, हम यूज़ किया है डॉजी साउंड कंपनी का 200 वाट RMS का 10 इंच डुअल 10 इंच सबवूफर। एंड इसमें हम डिज़ाइन किया है L पोर्ट वाला। इधर से इस सबवूफर का इधर वेंटिलेशन है एंड इस सबवूफर का इधर वेंटिलेशन है। एंड मिडिल में हम सेपरेशन कर दिया है एक HDMI प्लाई के द्वारा। ये टोटली हमने बनाया है HDMI प्लाई से। एंड ये तो आप लोग पहले ही देख चुके हो। ये 6 इंच डुअल इसमें लगाया है मैंने। ये भी 6 इंच है, ये भी 6 इंच है। ये 100 वाट RMS का है। एंड ये सिल्क डोम ट्विटर है, इधर भी एक सिल्क डोम ट्विटर है। ट्विटर 40 वाट RMS का है 8 ohms में। और ऊपर मैंने नया जो ट्विटर बनाया है स्वीटन कंपनी का 4 इंच कार स्पीकर में। ये 1 पीस 2 पीस 3 पीस 4 पीस। एंड ये सभी 30 वाट RMS का है। 30 60 × 2 यानी 120 वाट। एंड ये हमारा हो गया नीचे ये दोनों मिला के 480 वाट। ऊपर हमारा 120 वाट एंड नीचे 200 प्लस 200 वाट RMS वाला डुअल सबवूफर, जो कि 10 इंच में है। एंड इसका स्पाइडर एंड सराउंडिंग जो है, बाहर का सराउंडिंग स्पाइडर तो मैं नहीं दिखा सकता हूँ, क्योंकि मैं पिछले वाला वीडियो में अपलोड कर दिया था, खोल नहीं पाऊँगा मैं। ये हमारा कनेक्शन है, ये वाला बनाना सॉकेट हमने यूज़ किया है डुअल। और इधर भी एक है सिंगल स्पीकर का सिंगल है इधर। और ये हमने पैरेलल में कनेक्शन किया है। इसका पॉजिटिव इधर है, देख ही सकते हो, इधर पॉजिटिव है और इधर भी पॉजिटिव है। और नेगेटिव इधर और उधर का भी नेगेटिव कनेक्ट किया है मैंने। और ये है हमारा मेन आउटपुट, यानी एम्पलीफायर से सीधा इधर आ रहा है। तो ये जो आप दिख रहे हैं ये रबर का सराउंडिंग है। एंड डस्ट कैप बहुत मजबूत है इसका। एंड आप लोग देख ही सकते हो इसका डैम्पिंग फैक्टर कितना है। तो इसी एम्पलीफायर से ये सारा सिस्टम चला रहा हूँ। ये SMPS को भी आप लोगों को दिखा देता हूँ अच्छे से। ये डुअल फैन वाला SMPS है, जो कि ध्रुव प्रो कंपनी से आता है। ये देख ही सकते हो इसका डायमेंशन। एंड इसका टर्मिनल इधर है। ये हमारा AC प्लग इन इधर है। और आउटपुट लेने के लिए मैं 1.5 mm वायर यूज़ किया है। इधर से जा रहा है मेरा एम्पलीफायर में। और एम्पलीफायर का कनेक्शन भी दिखा रहा हूँ आप लोगों को। इस सॉकेट से भी आप लोग पावर दे सकते हो, लेकिन प्लाई से उतना ज़्यादा लोड नहीं लेगा ये जो कनेक्टर है, इसीलिए मैं इधर पे लगाया हूँ। ये स्क्रू है, इधर दिख रहा होगा आप लोगों को। और ये है सबवूफर आउटपुट। एंड ये राइट चैनल का, ये लेफ़्ट चैनल का। एंड सामने जो दिख रहा है आप लोगों को, इसका मॉडल सीनी ऑडियो कंपनी इसको मैन्युफैक्चर करता है। और ये सबवूफर का मेन वॉल्यूम, ये मेन वॉल्यूम है, ये फ्रीक्वेंसी है। और ये लेफ़्ट एंड राइट चैनल का बेस है, ये ट्रबल है, ये मेन वॉल्यूम है। यानी एक्स्ट्रा कंट्रोल होगा आपका सबवूफर एंड मेन वॉल्यूम। तो दोस्तों, चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना एंड वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा तक शेयर करना दोस्तों को, इस तरह और वीडियो देखने के लिए। तो अब मैं साउंड टेस्ट करने वाला हूँ। मोबाइल का साउंड पहले फुल कर लेता हूँ। वॉल्यूम मैं खोल रहा हूँ। ये लेफ्ट एंड राइट चैनल का
से मोबाइल में पता नहीं चलेगा आप लोगों को। Now feels the piano songs. तो दोस्तों आज के लिए बस यही, तो मैं बस यही दिखाने वाला था। मेरा फुल सेटअप बस इसमें चल रहा है। मैंने लगभग 900 वाट तक लोड दिया है इसमें, और ये हमारा 1200 वाट का पावर सप्लाई है। तो आज के लिए बस यही। जय हिंद, जय भारत।